दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पीके राजलोक में। दोस्तों आज हम हैं काफ़ी खूबसूरत लोकेशन पे और यहाँ पर हम आए हैं एक फार्म पे। वणक्कम अय्या। वणक्कम अय्या। किड़ा व्यापारी सुल्तान। यह नाम का मैं शार्ट फार्म में रखिए केवीएस गुड फार्म, किड़ा व्यापारी सुल्तान, ये केवीएस गुड फार्म का नाम है। सर जी नमस्कार। नमस्कार जी। नाम क्या सर जी आपका? मेरा नाम किड़ा व्यापारी सुल्तान जी। अच्छा सुल्तान जी है। सुल्तान। तो दोस्तों जैसे कि हम हमारे सामने हैं सुल्तान भाई। अच्छा सर जी तमिलनाडु से हैं, तो सर जी से आज हम इनके बारे में बात करेंगे और ये क्या करते हैं यहाँ पे, और तो ये उनसे भी बात करेंगे। सुल्तान भाई नमस्कार। नमस्कार जी। अच्छा सर आप तमिलनाडु से? हाँ तमिलनाडु। अच्छा एड्रेस क्या है सर जी आपका? तमिल में बात करना। हाँ। अस्सलाम वालेकुम नंबरले, नान उंगल किड़ा व्यापारी सुल्तान चेन्नई। ना राजस्थान மாநிலத்தில் அஜ்மீரில் வந்து ஒரு 7 வருஷமா ஆடு வியாபாரம் வந்து பண்ணிகிட்டு இருக்கேன். இங்கே வந்து ஆடு வாங்கி நம்ம பண்ணை நம்ம தமிழ்நாட்டில் இருக்கக்கூடிய கர்நாடகா கேரளா ஆந்திரா மாநிலத்தில் இருக்கக்கூடிய பண்ணையாளர்களுக்கு வந்து நம்ம வந்து இங்கேருந்து ஆடு வாங்கி கொடுத்துட்ருக்கோம். கறிக்கடைக்கும் நம்ம ஆடு வந்து சப்ளை பண்ணிகிட்ருக்கோம். இப்போ நம்ம ஒரு 7 வருஷமாக இங்கே பண்ணிகிட்ருக்கோம். அதோட ஒரு முயற்சியாக தான் இங்கே வந்து நம்ம தனியாக ஒரு ஃபார்ம் வந்து செப்பரேட்டாக ஒரு ஃபார்ம் வந்து ஆரம்பிக்கிறதுக்கான முயற்சியை பண்ணி தான் இன்றைக்கி இந்த ஃபார்மை வந்து நம்ம தொடங்கியிருக்கோம். இங்கே வந்து பார்த்திங்கன்னா நம்ம கிட்ட வந்து சிரோகி, அஜ்மீரி, குஜிரி, கோட்டா, கரோலி, தோத்தாபுரி, பார்பாரி, பீட்டல் போன்ற எல்லா வகையான வடநாட்டு ஆடுகளும் வந்து நம்மக்கிட்ட வந்து கிடைக்கும். கறிக்கடைகளும் நம்ம ஆடு வாங்கி கொடுத்துக்கிட்டுருக்கோம். கறிக்கடைகளும் நம்ம சப்ளை பண்ணிகிட்ருக்கோம். வளர்ப்புக்கும் நம்ம எடுத்து கொடுத்துக்கிட்ருக்கோம். ராஜஸ்தான் இல்லாமல் பஞ்சாபு போன்ற மாநிலத்திலிருந்து நம்ம வந்து ஆடு வாங்கி கொடுத்துக்கிட்ருக்கோம். இதை பார்க்கக்கூடிய தமிழ்நாட்டை சேர்ந்த கர்நாடகா ஆந்திரா கேரளா போன்ற மாநிலத்திலிருந்து பார்க்கக்கூடிய நண்பர்கள் வந்து யாருக்காவது ஆடு தேவைப்படுதுனாக்கா இந்த வீடியோ முடிவில் வந்து கடைசியில் காண்டாக்ட் நம்பர் கொடுப்போம். அந்த நம்பரை வந்து நீங்கள் தொடர்பு பண்ணிங்கன்னா உங்களுக்கு முழு டீட்டெயிலும் வந்து நம்ம வந்து தெளிவாக சொல்லுவோம். இங்கே என்னென்ன பிரச்சனைகள்லாம் இருக்குது அப்படின்றத நம்ம இந்த வீடியோவில் வந்து மேற்கொண்டு அடுத்தடுத்து நம்ம சொல்கிறோம். மேரா நாம் சையத் அலி சுல்தான். பிஸ்னஸ் கா நாம் கிடா வியாபாரி சுல்தான் போலுங்க சுர்ஜன். இதர் சார் மே அஜ்மீர் சார் 7 சால் காம் கத்தே. இதர் சார் பக்ரா கா காம் 7 சால் கத்தே. மே ப்ராப்பர் தமிழ்நாடு சென்னை. இதர் சார் 7 சால் பிஸ்னஸ் கத்தே. இதர் சார் மால் லேனே கே ஃபார்மிங் கா மால், கட்டிங் கா மால். இதர் சார் மால் லேக்கோ சென்னை, தமிழ்நாடு, கர்நாடகா, ஆந்திரா சப் மே சேல் கத்தும் மே. இதர் சார் கர்நாடகா ஆந்திரா சப் முஜே பார்ட்டி ஹே सब जनक में इधर से सेल करते हैं। तो ये सारा ये क्या ब्रांच है ओपन? हाँ इधर से नया ब्रांच अभी ओपन करी है भाई। नया ब्रांच? हाँ नया ब्रांच है। तो न्यू ब्रांच आपने ओपन करी, तो क्या रीज़न है सर कि आपने अजमेर में न्यू ब्रांच ओपन करी है? इधर से रीज़न क्या है ना भाई, इधर से मैं 7 साल काम करते हैं जी। तो 7 साल में बहुत प्रॉब्लम है इसमें। क्या प्रॉब्लम है ना, तमिलनाडु सो कर्नाटका सब का इधर से पार्टी वाला सब कॉल करते, इधर से फार्म वाला का सब काम करते, कॉल करके बताते वो इधर से क्या रेट चल रहा है वो सब बात करते। इसका काम इधर से फार्म वाला का काम सब क्या है ना, 30% एडवांस है जी। 30% एडवांस मांग रहा वो इधर से 70% अच्छा आदमी है जी जी। 30% चीटिंग वाला भी है जी। सब काम भी है, फार्म भी नहीं है, सब काम भी है, चीटिंग वाला भी है, अच्छा आदमी है। हाँ तुमको माल चाहिए तो तुम्हें सीधा आओ, सीधा आओ को माल क्या क्या माल चाहिए वो माल को बात करो, रेट बात करो, रेट हरा सीधा बात करो, पैसा दे को माल लेकर चलो, एडवांस दे तो बहुत परेशान हो जाएगा उसमें। अच्छा जो एडवांस देते हैं वहाँ हाँ। से ऑनलाइन एक अक्सर ऑनलाइन में ज़्यादा प्रॉब्लम आती है। हाँ ठीक है ना, ऑनलाइन वहाँ से पैसे डाल देते हैं तो काफ़ी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। हाँ सर क्या क्या फेस करनी पड़ती है थोड़ा बताएंगे सर? अच्छा भाई अभी तुम्हें कम से कम 50 पीस लेते हैं ना, 50 पीस का कम से कम आएगा 4 लाख 5 लाख आएगा। 5 लाख में 30% एडवांस ना 2 लाख आएगा ना, 2 लाख तुम्हें पैसा डालिए तो वो पैसा का माल कुछ नहीं देगा। अच्छा तुम्हें सीधा फुल पेमेंट डालने के बस गाड़ी लोड करूँगा, वो बोलूँगा मैं अभी तुम्हें 30% डालो, मैं गाड़ी उधर से आपको मैं पैसा लेता हूँ, ऐसा वैसा बोलूँगा, वो नहीं करूँगा, कौन भी नहीं करूँगा। सबसे ज्यादा प्रॉब्लम वो? हाँ वही प्रॉब्लम है, पहुंचा के देने वाली प्रॉब्लम। हाँ। पहुंचा के देने वाली बात पे ज्यादा प्रॉब्लम होती है। हाँ, प्रॉब्लम होते हैं वो भेजते नहीं है। हाँ। वो केवल बोलते हैं कि मैं घर पे पहुंचा के दे दूंगा और सस्ता माल देने की भी गारंटी देते हैं पर वो देते नहीं है, वो हाँ, बहुत प्रॉब्लम आएगा ना। हाँ, वो चक्कर रहता है एडवांस लेने का, माल अच्छा नहीं तो वो भी
प्रॉब्लम करूंगा। नहीं मैं नहीं भाई, मैं दूसरा माल पूछिए तुम्हें दूसरा माल दे, उसमें ये माल मुझे पसंद नहीं है भाई, तुम्हें लेके चलो बोलिए, तो वो प्रॉब्लम बहुत ज्यादा आएगा। अच्छा, मतलब एडवांस लेने के बाद में अपनी मर्जी का जो बकरे लाके उनके सामने फेस पेश कर देते हैं कि ये बेचे, ये ले लो आप, उसमें कुछ खराब भी होंगे है ना, और वो बोल देंगे आपको लेना पड़ेगा पूरा का पूरा। अगर वो कुछ ही प्रॉब्लम करता है या आनाकानी करता है नहीं लेने का, तो पैसे एडवांस उसको रख लेते हैं ना, ऐसे ही होता ना। हाँ, ऐसा है, यही कह रहे हो ना। हाँ। अच्छा, हमें भी ऐसा काम करते हैं, मैं 7 साल इधर आपको माल लेते हो भाई, मैं कैसा करूंगा ना, मैं सीधा आएगा, माल देखूंगा, माल मुझे पसंद है तो मैं एडवांस देगा, एडवांस कंपलसरी, एडवांस कंपलसरी है, किधर भी तो तुम चले, किधर फार्म पे तुम चले तो एडवांस 30% कंफर्म है, तुम्हें सीधा आपको हाथ में दे तो प्रॉब्लम नहीं है, क्या माल चाहिए तुम्हें वो माल लोड करके चले तो प्रॉब्लम नहीं है, तुम्हें उधर से बाइक को पैसा दे तो बहुत उसका प्रश्न होगा। भी है अगर मान लो कोई बंदा यहाँ आए है ना, वो बोला कि भाई साहब ये एडवांस पकड़ो आप, तो उनके पास तो रहेगा ही नहीं माल, तो रहेगा ही नहीं ना, नहीं तो लाएगा, उसके बाद बोलेगा कि ये भाई साहब आपने एडवांस दिया, अब ये आपके पास में मैं 50 पीस लेके आ गया। सिंपल तो में क्या बोलूंगा भाई, मान लो उसके अंदर वो पसंद ही नहीं है उसको, या रिजेक्टेड माल ही लेके आ गया, तो फिर वो तो फंस जाएगा ना। अच्छा, तो मैं उधर से बैठ कर वीडियो में एक माल दिखाऊंगा, उधर आने के पास एक माल दूसरा माल आएगा, उसमें बहुत पर्सन हो रहा है ना। अभी एक सिंपल में क्या बोल रहा हूँ, ये है ना, ये माल है ना, ये माल अभी मैं बोलूंगा 4000 रुपए में दे दूं, मैं बोलूंगा कौन भी नहीं देगा 4000 रुपए को। अच्छा, किधर भी नहीं मिलेगा 4000 रुपए को, तुम्हें उधर से बैठ कर अच्छा रेट बहुत ज्यादा कम है, बहुत कम है, अच्छा हो गया मैं पैसा डालता हूँ तुम्हें डाली, तो वो माल नहीं आएगा, उसका छोटा आएगा। अच्छा, छोटा आएगा। हाँ, तो सामने माल के लिए रहता कि पहले आप मंगवा दो, फिर मैं आपको देख के फिर मैं एडवांस दूंगा, ऐसा नहीं हो सकता क्या? हाँ, वो प्रॉब्लम नहीं है ना। ऐसा तुम्हें माल भी नहीं देखना, तुम्हें एडवांस दे दो उसका बहुत पर्सन होएगा। अच्छा, पहले माल देखो। हाँ, फर्स्ट तुम्हें माल देखो, आपको कुछ एडवांस वगैरह का आगे की कार्रवाई आगे करनी है। कंपलसरी सारा फार्म पे 40 पीस 30 पीस सैंपल का पीस इसका करेगा। अच्छा, तुम्हें माल देखो, कौन सा माल चाहिए, कटिंग का माल चाहिए, फार्मिंग का माल चाहिए, कौन सा ब्रीडर में चाहिए, सब तुम्हें सीधा बात करके पैसा दे दो। दो दिन इधर से स्टे करो ना, तुम्हें 2-3 लाख उधर से बैठ डालते ना, तुम्हें 10,000 रुपए फ्लाइट टिकट और ट्रेन टिकट डाल को इधर आपको सीधा आपको देखो ना, तुम्हारा पैसा भी प्रोटेक्शन है ना। मतलब कि आपको पहले देखना है कि आपको कौन सा खरीदना है, पहले छांटना है, उसके बाद में पेमेंट देना है। हाँ। अगर आप सस्ते के चक्कर में एडवांस दे दिए तो आप बिल्कुल फंसोगे 100%। क्या सभी फार्म में ऐसा होता है क्या? नहीं भाई, 50% से ज्यादा आदमी आए भाई। अच्छा अच्छा, यहाँ 50% थोड़ा गलत का पाजी भी आया। मेरा काम क्या है भाई, मेरा काम एडवांस नहीं है भाई। अच्छा, तुम्हें सीधा हो, कितना माल चाहिए, 10 पीस चाहिए, 1 पीस चाहिए, तुम्हें सीधा हो, तुम्हें तुम्हारा माल देखो लेके चलो। तो आप यहाँ आने की क्या जरूरत है फिर, वहाँ नहीं आप सप्लाई कर सकते हो क्या? मैं तमिलनाडु पूरा सप्लाई करते हैं भाई, मेरा पार्टी के रेगुलर पार्टी को मैं सप्लाई करता हूँ। अच्छा। मेरा विश्वास का पैसा डाल रहा है, उसका माल क्या क्या है उसका मैं रेगुलर बिजनेस करते ना, उसका पसंद क्या है, माल का पसंद क्या है, वो सब मुझे मालूम है। मैं पैसा माल उसका पसंद का माल दे रहा हूँ भाई। जब यहाँ कोई पार्टी आती है तो यहाँ तो आपका ब्रांच है ना। हाँ। अगर कोई बंदा है तो वो यहाँ आने की बजाय वहीं आपको छांट के खरीदे तो ये बेटर रहेगा ना। हाँ। ऐसे कर सकते हो। हाँ। अच्छा, तो वहाँ का आप क्या है ब्रांच का? उधर से तमिलनाडु से मुझे चेन्नई पे एक ब्रांच है भाई। अच्छा, चेन्नई भी है, फिर चेन्नई से 200 किलोमीटर दूर है कडलूर। अच्छा। कडलूर में मुझे एक पार्टी है, पार्टनरशिप वाला है, फ्रेंड है। अच्छा। उसका उधर भी कटिंग का माल भी मिलेगा, फार्मिंग का माल भी मिलेगा उधर से। अच्छा, कडलूर आंटी मैडम। अच्छा, और दूसरी ब्रांच बताइए वो कहाँ बताइए आपने? चेन्नई। चेन्नई में, मेन चेन्नई है। अच्छा, तो वहाँ सर कितनी क्वांटिटी में आप सप्लाई कर सकते हो? कम से कम छोटा गाड़ी में आएगा भाई 70-90 पीस आएगा भाई। वहाँ तो कितने भी खरीद सकते हैं ना? उधर से कितना भी करे, तुम्हें एक पीस भी करो, दो पीस भी करो, 200-400-500 भी हो सकता है क्या? हाँ, हो सकता। हाँ, उधर भी करेगा भाई। अच्छा, कौन कौन सी ब्रीड आप सप्लाई कर सकते हैं? मुझे सिरोगी, अजमेरी, गुजरी, तोतापुरी, बारबरी, बीटल। बीटल सब पंजाब का ब्रीड है ना, पंजाब से जाओ मैं माल लेकर आ रहा हूँ भाई। अच्छा, तो आप राजस्थान से ही कलेक्शन करते हो या और स्टेट से? राजस्थान भी कलेक्ट करता हूँ, पंजाब से कलेक्ट करता हूँ। पंजाब और राजस्थान की सारी ब्रीड आपके पास मिल जाएगी? हाँ, सारे ब्रीड मिल जाएगी, वहाँ भी मिल जाएगी आपके पास, यहाँ आने की जरूरत नहीं है।
तो सर जैसे यहाँ कोई बंदा खरीदता है और वहाँ खरीदता है तो रेट में क्या डिफरेंस आता है उसका? भाई इधर से आपको तुम्हें रेट माल खरीद का इधर से रेट है 270 है। अच्छा लाइव वेट का रेट है। आप पट्टी से चाहे तो तुम्हारा कौन सा वजन में चाहे तो उसका पट्टी का रेट अलग अलग आएगा। अच्छा उधर में देने का रेट है 320। तो ये बाकी जो डिफरेंस है 50 कटिंग का माल 320 है, फार्मिंग का माल का अलग है। अच्छा फार्मिंग का अलग है। हाँ तो उसमें किराया भाड़ा हो जाता है, मोटिलिटी वगैरह सब मुझे मेरा मेरा। हाँ और यहाँ आने के बाद में अगर यहाँ कोई बंदा आता है, हाँ यहाँ खरीदने के बाद में अपनी कोई वो नहीं रहती है ना? हाँ है ना। और वहाँ भी ऐसा ही है, वहाँ पहुँचाने के बाद में आपके फार्म पे आप फिर सप्लाई कर देते हो? हाँ। अच्छा तो सर जी यहाँ पे आपके कितने हैं पीस यहाँ पे? अभी इसमें 40 पीस है भाई। तो देख लेते सर आपने कौन सा कलेक्शन किया है। हाँ देखो बताओ सर एक बार ये बाहर देख लेते। हाँ देखो ये कितने का उम्र का है भाई? ये कम से कम आएगा भाई 18-20 केजी आएगा। 18-20 केजी का है ना? अच्छा शाइनिंग काफ़ी अच्छी है भाई। हाँ शाइनिंग अच्छा है ना। तो कलेक्शन का तो अच्छा किया भाई आपने तो। ये सिरोगी है, ये गुजरी है, ये फार्मिंग का है क्या भाई? हाँ फार्मिंग है, कटिंग का है। कटिंग का भी है। हाँ अच्छा ये क्या ये पार्टनरशिप है या अपने पर्सनली है भाई? हाँ इधर से पार्टनरशिप है, आप पार्टनरशिप भी है। लोकल आदमी का सपोर्ट नहीं तो इधर से काम नहीं चलेगा ना। अच्छा अच्छा तो बताओ है जैसे आप किस हिसाब से है ये बता दो एक बार। जैसे ये वाला काफ़ी शानदार है, ये अजमेरी ब्रीड है भाई। अजमेरी, ये अजमेर का ब्रीड है। ये कम से कम आएगा 22 केज 25 केजी का आएगा। अच्छा ये गुजरी है, ये गुजरी, ये सिरोगी। वजन क्या है भाई इनका? ये आएगा 20 केजी आएगा, थोड़ा माल आया जी ना। और इधर वाले ये सिरोगी है। अभी बच्चे ही कटे किया आपने? हाँ अभी कट्टू का माल है। कट्टी है, कट्टू है क्या? हाँ कट्टू है, कटिंग का माल है। कटिंग का काफी शानदार है भाई। हाँ कटिंग का भी है, मिक्स में भी तो सेल करते हैं ना? हाँ कटिंग का भी है, फीमेल भी है, मेल भी है। फीमेल कटिंग का माल ले लें कि फीमेल 40% फीमेल है, 60% पे मेल है। अच्छा अच्छा वो ले सकता है, रेट में थोड़ा डिफरेंस आया? हाँ डिफरेंट है, कम हो जाता थोड़ा। तो पूरा माल चाहिए तो उसका रेट अलग आएगा, उसका अलग रेट होगा। हाँ है ना। ये देखो अच्छा है ना माल, छोटा छोटा है। अच्छा फीमेल वगैरह का है तो वही? हाँ वो भी मिलेगा भाई, वो फार्मिंग का माल फीमेल चाहिए तो वो भी जंगल में जाकर माल लेकर आऊँगा। कौन सा वजन में माल चाहिए, कौन सा ब्रीड चाहिए सब बोलेंगे तो उसका पसंद का मैं माल लेकर दूंगा। तो सर जी आपने जो यहाँ की ब्रीड का क्या एक्सपीरियंस रहता है आपका, कैसी ब्रीड है ये अगर आप कुछ बताना चाहो तो? इसका इतनी वैल्यू है मतलब? सिरोगी का अच्छा वैल्यू है, तमिलनाडु सूबे है, तमिलनाडु में अच्छा वैल्यू है। इसका क्या बोलेंगे उसका क्राना का सूप बहुत कम है इधर से, सूप फीड सूप ग्रीन फीड फीड नहीं है ना, तमिलनाडु सूप ग्रीन फीड है। अच्छा हाँ अच्छा आएगा। तो एक पसंद क्यों करते हैं क्या भाई यहाँ की जो ब्रीड है? हाँ राजस्थान की। हाँ राजस्थान का ब्रीड का पसंद क्या है ना, उसका ब्रीड बड़ा बड़ा आया है ना। अच्छा। तमिलनाडु का माल सब छोटा छोटा आएगा। अच्छा ये माल सब देखने के तुम्हें बहुत बड़ा बड़ा आएगा, दो दो में दो बच्चे चार बच्चे देते ना। ग्रोथ भी ज्यादा है वो आएगा ना, कम से कम 100 केज ऊपर भी आ रहा है। अच्छा, उसका पसंद है ना, वेट गेन करने की जो? हाँ वेट गेन बहुत ज्यादा है ना। कट्टू का माल अच्छा है, 60% मीट आ रहा है इसमें। अच्छा 60% आ रहा है, कंपलसरी आ रहा है 60% है। वो तो ब्रीड का फर्क पड़ता है ना। ब्रीड अच्छा माल तुम्हें लेके जाए तो थोड़ा 10 रुपये एक्स्ट्रा दे तो अच्छा माल आएगा तुम्हें, उसमें मीट भी ज़्यादा आएगा, तुम्हें भी प्रॉफिट है। जैसे 2500 किलोमीटर दूर है ना, तो ट्रैवलिंग में तीन के जो वेट लॉस हो रहा है सो भी इसका कैलकुलेट होएगा। तो वहाँ तो आपके फार्म से वहाँ से लेते हैं तो उसमें तो कोई इशू रहेगा ही नहीं? इशू नहीं है भाई, है ना।
जैसे वेट लॉस वाला। हाँ, वेट लॉस तो इनके ना वो सब में इंक्लूडिंग का मैं वेट बताया। अच्छा, इंक्लूडिंग हो जाता है। हाँ, अच्छा, उसका रेट सेपरेट है। तो मैं बोलिए ना 320 बोलिए ना, वो होलसेल रेट है। अच्छा अच्छा, होलसेल का रेट 320 है। तुम्हें 10 पीस ले 5 पीस ले तो उसका रेट अलग है, 350 से 360 वो आएगा रेट। तो यहाँ गाड़ी है आपके पास? हाँ, मेरा पास गाड़ी है, बस छोटा गाड़ी है। उसमें आएगा कम से कम 70-90 पीस आएगा उसमें। 70-90 पीस का आराम से आएगा। पिकअप है उसकी? हाँ, पिकअप में, बोलेरो पिकअप में आएगा। 50-60 आते लगभग? नहीं आएगा, छोटा माल ले तो उसमें 20-25 केजी नीचे तुम्हें माल ले तो आराम से आएगा, 90 पीस आएगा। बड़ा पीस चाहिए तो 60 पीस। तो सर जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। चलो तो थोड़ा मैं तमिल में बात करूँ। और जो बाहर से आते हैं है ना, तो उनको काफ़ी सुविधा रहेगी यहाँ पे आने के बाद में। आप जैसे लोग करेंगे ऐसा काम तो, और उनको ऐसा काफ़ी चीटिंग का सामना भी करना पड़ता है, काफ़ी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। तो उससे बचने के लिए अगर आप उनको हेल्प करते हैं तो बहुत अच्छी बात है सर जी। तो क्या कहना चाहोगे सर आप तमिल? நண்பர்களே, இப்போ வந்து பார்த்தீங்கன்னாக்கா இவங்க கேட்ட எல்லா கேள்விக்கும் வந்து நம்ம ஹிந்தியில் வந்து பதில் சொல்லியிருக்கோம். இதை பார்க்கக்கூடிய மக்களுக்கு வந்து நம்மளுடைய ஊர் பக்கத்தில் இருக்கக்கூடிய மக்களுக்கு ஹிந்தி அவ்வளோவா தெரியாது, சில பேருக்கு தெரியும் சில பேர் நிறைய பேருக்கு தெரியாது. அதனால் வந்து இவர் கேட்ட கேள்வி எல்லாத்தையும் நம்ம இப்போ உங்களுக்கு வந்து தமிழ்லையும் நம்ம வந்து சொல்லிடுறோம். என்ன கேட்டார்னா, இங்கேருந்து நீங்கள் ஆடு வாங்குறதுக்குண்டான காரணம் என்ன, இங்கே வந்து நீங்கள் பிஸ்னஸ் பண்ணுறதுக்குண்டான காரணம் என்னன்னு வந்து ஃபஸ்ட்டு கேட்டார். அதோடைய முதல் காரணம் என்னென்னு பார்த்தீங்கன்னாக்கா, நம்ம இங்கே வந்து 7 வருஷம் வந்து வியாபாரம் பண்ணிகிட்ருக்கோம். இந்த 7 வருஷத்தில் வந்து நம்ம வந்து நிறைய வந்து பிரச்சனைகளை வந்து இந்த ஆடு வியாபாரத்தில் வந்து சந்திச்சிருக்கோம். அதோட பிரச்சனைகள் மெயின் காரணம் என்னென்னு பார்த்தீங்கன்னாக்கா, நம்ம மக்கள் வந்து தமிழ்நாடு, கேரளா, கர்நாடகா, ஆந்திரா, தெலுங்கானா போன்ற மாநிலத்திலேருந்து இருக்கக்கூடிய ஆடு வாங்கணும்னு நினைக்கக்கூடிய மக்கள் என்ன பண்ணுறாங்கனாக்கா, அங்கேருந்து வரத்துக்கு ஒரு 10,000 ரூபாய் செலவு பண்ணிட்டு இங்கே வந்து வந்துட்டு போகிறதுக்கு கொஞ்சம் யோசிச்சு என்ன பண்ணிடுறாங்கனாக்கா, இவங்க கேட்கக்கூடிய அட்வான்ஸ் தொகையை வந்து போட்டுறாங்க. ஒரு 30% 20% ஒரு நீங்கள் குறைஞ்சது ஒரு 10,000 ரூபாய் போட்டால் கூட அந்த பணம் உங்களுக்கு வந்து திருப்பி வர்றது வந்து ரொம்ப கஷ்டம். அதே மாதிரி வந்து இங்கே இருக்கக்கூடிய பண்ணையாளர்கள், ஃபார்ம் ஓனர்கள் வந்து 50-50%, அதாவது 100%, 50% நல்ல ஆட்களும் நல்ல ஓனர்ஸும் இருக்காங்க, 50% ஏமாற்றக்கூடிய மக்களும் இருக்காங்க. அந்த ஏமாற்றக்கூடிய மக்கள்கிட்ட தான் நம்ம மக்கள் அதிகமாக போய் காசை கொடுத்து ஏமாந்துடுறாங்க. அதனால் வந்து அந்த மாதிரி ஏமாறக்கூடாது என்ற ஒரு காரணத்துக்காக தான் நம்ம இங்கே வந்து தனியாக வந்து ஒரு ஃபார்மை வந்து இடம் பிடிச்சி நம்ம ஒரு ஃபார்ம் ரெடி பண்ணி இன்றைக்கி ஆரம்பிச்சிருக்கோம். அதனால் தமிழ்நாட்டிலேருந்து ஆடு தேவைப்படக்கூடிய நண்பர்கள் வந்து தயவு செய்து உங்களுக்கு ஆடு வேணும்னாக்கா, நானும் வந்து உங்ககிட்ட எதுவும் நம்ம வந்து அட்வான்ஸ் முன்பணம் எதுவும் கேட்கப்படுதில்லை. உங்களுக்கு ஆடு வேணுமா நீங்கள் நேராக வாங்க, அது 10 ஆடோ 5 ஆடோ 1 ஆடோ உங்களுக்கு ஆடு தேவைனாக்கா நீங்கள் நேராக அஜ்மீர் வாங்க. அஜ்மீர் வந்தீங்கன்னா உங்களுக்காக நம்ம ஆடு வாங்கி தரோம். நீங்கள் 1 ஆடாக இருந்தாலும், 10 ஆடாக இருந்தாலும், 100 ஆடாக இருந்தாலும் நீங்கள் நேராக வந்துடுங்க. உங்களுக்கு ஏற்ற மாதிரி உங்களுக்கு விருப்பப்பட்ட ஆட்டை நம்ம வந்து வாங்கி கொடுக்குறோம். நீங்கள் அங்கே உட்காந்துக்கிட்டு ஒரு 10,000 ரூபாய் செலவு பண்ணுறதுக்கு யோசிச்சு காசை போட்டு யாருக்கிட்டையும் கொடுத்து ஏமாந்துடாதீங்க. அதே மாதிரி நம்ம வந்து கறிக்கடைகளுக்கும் பண்ணைக்கும் வந்து ஆடு சப்ளை பண்ணிகிட்டு இருக்கோம். கறிக்கடைக்கு பார்த்தீங்கன்னாக்கா இங்கத்திய ரேட், இங்கே வந்து நீங்கள் ஆடு எடுத்தீங்கன்னாக்கா 260 ரூபாயிலிருந்து 270 ரூபா வரைக்கும் கிடைக்கும். அதே வந்து நாங்கள் அங்கே வந்து கொடுக்குறதா இருந்தாக்கா மொத்த வியாபாரத்துக்கு 320 ரூபா. நீங்கள் கம்மியாக எடுத்தீங்கன்னா 10 பீஸ் இந்த மாதிரி எடுத்தீங்கன்னாக்கா ஒரு 350 ரூபா, 360 ரூபா, 340 ரூபா இந்த மாதிரி கொடுப்போம். அதே மாதிரி எனக்கு வந்து கடலூரில் ஒரு ஃபார்ம் இருக்குது, நம்ம நண்பரோட சேர்ந்து பார்ட்னர்ஷிப்பில் பண்ணிகிட்ருக்கோம், கடலூர் ஆண்டிமடம் பக்கத்தில். அவர்கிட்ட போனீங்கனாலும் உங்களுக்கு வந்து பண்ணை வளைப்புக்கு தேவையான அனைத்து வகையான ஆடுகளும் வந்து அவர்கிட்டையும் கிடைக்கும். அங்கத்திய ரேட் வந்து பார்த்திங்கன்னா 450, கறிக்கடைக்கான ரேட்டும் வந்து டிஃப்ரெண்ட் வரும். அதனால் தேவைப்படக்கூடிய நண்பர்கள் வந்து இந்த திரையில் தெரியக்கூடிய எண்களை வந்து தொடர்பு கொண்டீங்கன்னா உங்களுக்கு முழு தகவலும் கொடுக்கப்படும். உங்களுக்காக நம்ம வந்து ஆடு வாங்கி கொடுப்போம். நான் உங்கள் கிடா வியாபாரி சுல்தான், அந்த பேரை தான் சுருக்கி நான் கேவிஎஸ் கோட்ஃபார்ம்னு வச்சுருக்கேன். அதனால் இந்த வீடியோ பார்க்கக்கூடிய புதிய நண்பர்கள் எனது சேனலை வந்து சப்ஸ்கிரைப் பண்ணுங்கள், லைக் பண்ணுங்கள், அந்த பெல் பட்டனை கிளிக் பண்ணுங்கள். உங்களுடைய முழு ஆதரவையும் எனக்கு வந்து கொடுத்து என்னையும் வந்து கொஞ்சம் ஆளாக்கி விடுங்க. நன்றி நண்பர்களே. அஸ்ஸலாமு அலைக்கும். அச்சா.